रुपए की कॉस्टिंग में आज बाजार में समोसा भी नहीं मिलता, चाय भी नहीं मिलता, पर हम आपको देते हैं 10 रुपए में, प्रतिदिन 10 रुपए की कॉस्टिंग में आपके शुद्ध हवा की गारंटी, आपके घर में शुद्ध हवा की गारंटी। अगर आपके घर में 4 मेंबर रहते हैं तो प्रति व्यक्ति की जो कॉस्ट आती है वो लगभग 3 रुपए के आसपास आएगी। 3 रुपए खर्चे में आप अपने और अपने परिवार को हवा से होने वाली कई तरह की बीमारियों से बचा सकते हैं, सुरक्षित कर सकते हैं। और अगर आप भी जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपना नंबर दें।